Okay. So, the happy occasion of release of the book on the occasion of Vijayadashmi, Dashara. Dashara is what? What is the meaning of Dashara? Celebration, Vijay. Vijay of? Burayo ke upar. Achievement. Achievement. Burayo ke upar mein aage. विक्ट्री ऑफ द गुड ओवर द इवल. तो ये हम लोग जो माइथोलॉजिकल बैड्स राक्षस है, गुड ओवर बैड, मतलब पहले तो दिमाग में वही आता है, रावण आता है. बट वेयर इज दिस रावण? हमारे योगा टीचर्स है तो आपको बताने की जरूरत नहीं है. बट दिस ऑल आर इनसाइड अस ओनली, एंड the good is also inside us. What we are doing through yoga practice is try to get the good on the surface and remove the bads. Okay. So in a way, Vijayadashmi Dashara is a very, very important occasion, very important festival for us, because we are doing the same thing in our life. On the surface, we look very happy. We want to show a very happy face, but somewhere inside there are problems to everybody. सबके life में problems हैं, and सबके कोई सभी कोई दूध के ढोले नहीं हैं, है ना? Let us accept that. So the problems do not occur or come in our life without we deserving it. Okay, so everyone is aware of that, and that is why we are straightening our life, we are removing the bads, the evils of our life. The process is simple. We have adopted, we have believed, we trust is yoga. Okay? So, if we are believing in the process, let us get these things in action. Okay? Now I am coming to the shortfalls which yoga teacher is facing. Please or I've been seeing so many teachers. जो normal लोगों का problem है वही होगा, कोई गलत नहीं है. The first thing is yoga teacher, a busy yoga teacher, because he is teaching or she is teaching so many classes in a day, he or she herself is not into practice of yoga. Okay. तो लिखने के लिए तो सब कुछ हम लोग लिख देते हैं, ट्रांसलेट भी कर लेते हैं, बट गेटिंग इट टू अवर ओन लाइफ इट्स अ बिग चैलेंज एंड इट्स अ नीड. व्हाई? बिकॉज व्हेन यू आर गोइंग देयर टू टीच एंड द शिव योगा केंद्र, दे मे नॉट आस्क यू, दे मे नॉट टेक अ एग्जाम लाइक आई डू. आपका थियोरी टेस्ट नहीं लेंगे, प्रैक्टिकल में वाइवा नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, लेकिन दे डू जज. हाउ डू दे जज? क्योंकि उनके मन की आंखों से मालूम पड़ता है उनको कि कौन योगा वाला है, कौन योगा का नहीं है. क्लास के समय आपका बर्ताव कैसा है, आपका ड्रेस कैसा है, आप कैसी बातें करते हैं, क्लास के समय आपका मोबाइल चालू होता है कि नहीं होता है, आपका बोलने का स्टाइल, क्लास के बाद में का बर्ताव, ऑल दीज थिंग्स दे आर नॉट मेकिंग अ नोट ऑफ इट, बट दे आर ऑब्जर्विंग इट. ठीक है, ऑब्जर्व के कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो फ्री क्लास है, दे आर फ्री टू ऑब्जर्व, यू आर फ्री टू गिव, नो प्रॉब्लम. हाउएवर द पर्पस ऑफ यू टीचर्स गो एंड टीच देयर इज दैट दे लुक एट यू एंड ट्राई टू बिकम लाइक यू. सो इफ यू आर नॉट द परफेक्ट, द आइडियल इन फ्रंट ऑफ देम, हमारे पास आज दशहरे के दिन है तो लॉर्ड रामा इज द परफेक्ट, सो वी हैव एन आइडियल बट वी डोंट सी हिम इन डे टू डे. तो वो डे टू डे में किसको देखते हैं? आपको देखते हैं. हमारे योगा टीचर ने ऐसा किया, हमारे योगा टीचर तो ऐसे हैं, हमारा योगा टीचर ये बोलता है, उसी को फॉलो करते हैं. दैट इज वाई बिफोर दिस बुक रीचेस your students, what is important is should reach you inside. So whatever is given in this thing, try to go and find out whether you are doing it. Shuddhi Kriya. Kitni karte hain Shuddhi Kriya? Karte hain. Vaman Dhoti karte hain.
जल नीति करते हैं, शिक्षण नीति करते हैं, why it is required? Not because it was there in your syllabus, because duties will balance your duchas. We know that. Now this has to be done and it has to be taught to your. After doing that, teach to your students. Take one topic every day to your and teach to your students. सूक्ष्म में हर रोज करते हैं, मुझे पता है उसका मीनिंग समझो. सूर्य नमस्कार एवरी मैन इज डूइंग. हाउ आर यू यूटिलाइजिंग द एनर्जी जो पिंगला है, जो रजस है, उसको आप कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं आपके डे टू डे लाइफ में, बी अवेयर ऑफ दैट. ओके, स्लीप वेरी बिग चैप्टर. मैं खुद देखती हूँ, आई एम नॉट एबल टू स्लीप अर्ली. ओके, बट लेट्स ट्राई टू No, if we are going to inculcate this in your students, we have to start ourselves. What time are you sleeping? How much are you sleeping? Are you sleeping well or not? Are you doing your brahmari? Are you doing your anulom vilom before sleeping or not? Small, small things. Yoga is not only in 1 hour. No? It is there throughout the day. So, ye choti-choti cheeze aap kar rahe hain ki nahi kar rahe hain? Care for good digestion. I care. How much of screen are you watching? Myself, I am guilty. इसके बारे में ये काम ही अपना काम ही है व्हाट्सएप के ऊपर. बट देन हाउ डू यू टेक केयर ऑफ इट विद दिस? वी नो दैट वी आर अब्यूजिंग अवर आईज, बट व्हाट केयर डू वी टेक आफ्टर रियलाइजिंग दैट? ओके, देन फॉर विमेन केयर ड्यूरिंग द पीरियड्स, आई एम नॉट द राइट अथॉरिटी टू टॉक अबाउट इट, बट यू ऑल नो अबाउट इट व्हाट टू डू. हैव योर हार्मोनल साइकिल्स प्रॉपर, हैव प्रॉपर बैलेंस इन दैट. यम नियम के बारे में सिर्फ बुक में पढ़ते हैं, इसमें पढ़ा है इसीलिए नहीं. आई नो नो वन इज परफेक्ट, अहिंसा वाली सब बात करते हैं, लेकिन हिंसा तो करते ही है. बट एटलीस्ट लेट बी अवेयर, लेट अस बी अवेयर कहाँ पे हिंसा हो रही है हमारी, कहाँ पे हम असत्य बात कर रहे हैं, कहाँ हमारा असत्य है हमको पता भी नहीं है ना. तो थोड़ा सा अवेयरनेस उसके बारे में थोड़ा जागृत तो करें. आसना तो वी आर डूइंग, दैट इज द ओनली थिंग विच यू आर डूइंग एवरी डे. ओके, बट उससे जो स्टेडीनेस है, उससे जो फ्लेक्सिबिलिटी, वो हमको आ रही है क्या, मिल रही है क्या, उसके बाद में थोड़ा बारे में थोड़ा अवेयरनेस हो. सेक्शनल ब्रीदिंग वी डोंट डू इन अवर रेगुलर क्लास, आई डोंट नो व्हेदर यू आर डूइंग, बट इफ यू आर नॉट डूइंग प्लीज इंक्लूड दैट इन योर प्राणायाम. प्राणायाम वी हैड डन वन टेस्ट ओवर हियर वेयर मार्क्स वार्क्स दिए थे, तो उसमें प्राणायाम कौन 15 मिनट के लिए हर रोज करता है उसको मैक्सिमम मार्क्स. Why it is required? Because that is something which is a master key of yoga. So if you have to be really good practitioners of yoga, 15 to 20 minutes pranayama is a must every day. Take out time for that. You have to do it. Meditation, early morning meditation. Okay. So these are Guruji agar baithe hain to karwate hain. But those who are not doing, whether you can do it, whether you can make it as a part of it, why? You know all the benefits of it. सब पढ़ा हुआ है, लेकिन उसका अनुभव आपके जीवन में होना चाहिए. कर्मयोग की बात करते हैं, कितना हम लोग काम घर में और बाहर कर्मयोग करते समय हमारे जो एटीट्यूड है, भाव है, वो उस तरह के भाव होते हैं क्या? लेट अस बी अवेयर ऑफ दैट. भक्ति योग, मेरा भजन सुनने आ जाओ हर सोमवार को. ये सारी प्रस्तावना इसी के लिए. सो भक्ति इज इट्स अ भाव, इट्स अ डिवोशन. सो इफ यू हैव दैट, योर इमोशंस विल गेट अ वेरी गुड मीनिंग. यू विल नॉट बी गिल्टी ऑफ बीइंग इमोशनल. एज अ योगा टीचर इट इज अलाउड टू बिकम इमोशनल, बट व्हेन यू यूज योर इमोशंस फॉर डिवोशन, ऑब्वियसली इट इज गोइंग टू बी गिव यू मेक योर लाइफ रिच. आहार विहार आचार विचार, ये सभी मिलके यही है. क्लेशों के मेडिटेशन करके आप क्लेशों को दूर करें, उसके बारे में अवेयरनेस करना. त्रिगुण है, त्रिदोष, सो मेनी थिंग्स आर देयर. पॉइंट इज, दिस इज नॉट जस्ट अ अचीवमेंट ऑफ 28 आर्टिकल्स, इट इज समथिंग टू रिमाइंड यू एवरी डे. ओके, सो माई रिक्वेस्ट टू यू इज गेट दिस बुक इनसाइड यू, फॉलो इट, एंड थैंक यू वेरी मच. नमो नमः.